हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल। सो मैं आप लोगों के साथ आज पाव भाजी बनाने की एक आसान सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो आप घर पे अवेलेबल सब्जियों की सहायता से आप बना सकते हो। तो चलिए मैं बताती हूँ कैसे बनाते हैं। तो प्रोसीजर को स्टार्ट करते हैं। उसके पहले मेरे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। और तो मैं क्या क्या लेने वाली हूँ, यहाँ पे मैंने लिया है चॉप्ड कैप्सिकम, यहाँ पे चॉप्ड अनियन लिया है, यहाँ पे मैंने लिया है टोमेटो चॉप्ड, एंड यहाँ पे मैंने ग्रीन चिली और जिंजर और गार्लिक का चॉप्ड लिया है। यहाँ पे आप पेस्ट का भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने बॉइल्ड वेजिटेबल लिया है जिसमें फ्लावर है, और आप पोटैटो यूज़ कर सकते हो। आपके पास जो भी वेजिटेबल होंगे उसको बॉईल करके यूज़ कर सकते हो, आपके लिए बहुत ही हेल्दी होगा। यहाँ पे मैंने कढ़ाई को गरम किया है, आप बटर का यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे ऑयल का यूज़ किया है, उसमें मैंने डाला है क्यूमिन सीड्स और यहाँ पे ग्रीन चिली जो मैंने चॉप्ड करके रखा था उसे थोड़ा सा हम पका लेंगे। उसके बाद चॉप्ड यहाँ पे गार्लिक और जिंजर का यूज़ किया है मैंने। आप यहाँ पे पेस्ट यूज़ कर सकते हो, मैंने पहले भी बताया है। यहाँ पे थोड़ा वो भुन गया है तो मैंने ये अनियन चॉप्ड अपना डाल दिया। इसको थोड़ी देर पका लेंगे हम लोग अच्छे से ब्राउन होने तक, ताकि टेस्ट अच्छा है इसका। यहाँ पे ये थोड़ा पिंक हो गया है, इसको ब्राउन करने तक हम भून लेंगे। यहाँ पे ये ब्राउन हो गया है, आप देख सकते हो दोस्तों। आप अच्छे से भून लेना वक्त देके। यहाँ पे मैंने जो चॉप्ड कैप्सिकम रखा था उसको हम ऐड कर रहे हैं इसमें। इसको वो थोड़ी देर आप भून सकते हो, क्योंकि टेस्ट इससे फ्लेवर अच्छा आता है। आप जिस भी मतलब टेस्ट लेने के लिए बहुत अच्छा होता है कि आप इसको थोड़ी देर भून लो। उसके बाद अभी इसको थोड़ी देर भूनने के बाद आप देख सकते हो टेक्सचर कैसा है। उसके बाद हम इसमें टोमेटो यूज़ कर रहे हैं, जो चॉप मैंने करके रखा था। आप ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हो, मैंने थोड़ा कम यूज़ किया है। तो मैं घर पे जो भी अवेलेबल था मैं उसकी सहायता से बना रही हूँ दोस्तों। ऐसा नहीं कि मतलब बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स का यूज़ कर रही हूँ। आपके पास ये इंग्रेडिएंट होंगे तो आप उसका यूज़ कर सकते हो। टोमेटो जल्दी पक जाए इसके लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा सॉल्ट यूज़ किया है, नमक का यूज़ किया है, ताकि आपका जो वेजिटेबल जो मैंने अभी तक भून लिया है वो जल्दी से पक जाए। यहाँ पे थोड़ी देर के बाद मैं चला ली हूँ, उसको अच्छे से नमक को मिक्स कर लिया मैंने। उसके बाद अभी हमने हल्दी का इस्तेमाल किया, हल्दी इसमें डाला है। उसके बाद यहाँ पे मैं डाल रही हूँ जीरा पाउडर, जो आप अवॉइड भी, जीरा धनिया पाउडर है जो आप अवॉइड भी कर सकते हो, पर मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। यहाँ पे मैंने डाला रेड चिली पाउडर। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ी देर इसको पकने देंगे दोस्तों। तो आप इसको ढक के या फिर पका सकते हो ऐसे भी। तो थोड़ी देर इसको वक्त देंगे और इसको पकाएंगे। यहाँ पे मैंने उसके पहले यूज़ कर लिया है अपना पाव भाजी मसाला, जो बहुत ही टेस्ट में बहुत अच्छा आपको देगा। तो आप पाव भाजी मसाला यूज़ कर सकते हो यहाँ पे। इसको अच्छे से भून लेंगे हम लोग। तो तब तक हमारा मसाला भून रहा है, आप देख सकते हो टेक्सचर चेंज हो गया है भूनने के बाद। बहुत अच्छे से अपना ऑयल भी सेपरेट होने लगा है। तो ये मसाला भून गया है अपना। इसमें मैंने जो बॉइल्ड वेजिटेबल है उसका यूज़ कर लिया है। अभी मैं इसको ऐड कर रही हूँ। इसमें ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे दोस्तों। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, वेल नोन मतलब मिक्स करके उसके बाद आप इसको मैश भी कर सकते हो। अभी मैं मैश करूँगी, आप देख सकते हो। इसके बाद मैंने थोड़ा पानी यूज़ किया। जो बॉइल्ड वेजिटेबल है उसका मैंने वाटर यहाँ पे यूज़ किया है। आप सेपरेट वाटर भी यूज़ कर सकते हो, पर बॉइल्ड वेजिटेबल है उसका वाटर हेल्थ के लिए अच्छा होता है, इसके लिए मैंने इसका यूज़ किया है। यहाँ पे मैं मैश की सहायता से इसको मैश कर ले रही हूँ अच्छे से। आप भी एक अच्छे से पाव भाजी का टेक्सचर देना चाहते हो तो अच्छे से मैश कर लेना, और अपनी थिकनेस के अनुसार इसमें वाटर ऐड करते जाना। आपको जैसे भी थिकनेस की पाव भाजी पसंद हो, घर में आप जैसा खाते हो वैसे आप बना सकते हो इसे। यहाँ पे आप कश्मीरी मिर्च का यूज़ कर सकते हो कलर लाने के लिए। मैंने यहाँ पे यूज़ नहीं किया है दोस्तों, तो आप उसका यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ फिर से थोड़ा सा पाव भाजी मसाला, क्योंकि बाद में टेक्सचर अच्छा आता है, टेस्ट अच्छा आता है, इसके लिए मैंने वो यूज़ किया है। आप भी यूज़ करना। आप देख सकते हैं मैंने मसाला थोड़ा पहले यूज़ किया, थोड़ा अभी यूज़ कर रही हूँ। तो ये मैंने मैश कर लिया अच्छे से, और आप देख सकते हो मेरा टेक्सचर ऐसा है, मैं ऐसा पसंद करती हूँ। आप इसमें धनिया पत्ता भी यूज़ कर सकते हो। मैंने नमक पहले थोड़ा डाला था और अभी फिर से मैं नमक ऐड कर रही हूँ लास्ट में। और यहाँ पे मैंने डाला गरम मसाला, और उसको डाल के मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। गरम मसाला आप अवॉइड भी कर सकते हो, बट ये अच्छा टेस्ट देता है लास्ट में, इसके लिए मैंने इसे यूज़ किया है। तो देख रहे हो अच्छे से एक उबाल आ गया है भाजी में।
उबाल आने तक आप इसको पका लें अच्छे से। उसके बाद लास्ट में आप बटर का यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने नींबू का रस मिलाया है। नींबू का रस बहुत ज़रूरी है, आप अवॉइड भी कर सकते हो, बट मैंने यहाँ मिलाया है क्योंकि थोड़ा सा खट्टा और तीखा बहुत पसंद आता है। यहाँ पे बटर का यूज़ करके मैंने अपना फाइनली टच दे दिया है। तो ये रहा हमारा पाव भाजी का रेसिपी जो आपके साथ मैंने शेयर किया है। आई होप अच्छा लगे।